ये है इंडिया की क्रेजी बॉल और ये फ्रांस की क्रेजी बॉल। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और गाइज इसका प्राइस सुन के आप दंग रह जाओगे, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। और भाई ये फ्रेंच माल है, इसके लिए 1 लाइक तो बनता है। इसके अंदर से ये पन्नी निकली है भाई, इसके अंदर से निकला है ये। तो गाइज ये है सुपर बॉल और इसमें लिखा है ये जेक्ट्रॉन की बनी है। अब ये जेक्ट्रॉन क्या होता है भाई मुझे नहीं पता, लेकिन चलो अब इसको जल्दी से अनरैप करते हैं और इसका बाउंस चेक करते हैं कैसे होगा यार। गजब ही पैकिंग की हुई है। तो भाई बाहर से ये कुछ ऐसी दिखती है, वैमो सुपर बॉल नाम है इसका, और इसका वेट काफी अच्छा है, गोल्फ बॉल के जैसा वेट है इसका भाई। ओ भाई ये बार कस के पटकू क्या, छत पे लड़ गई भाई। ऐसे ही और अमेजिंग बॉल्स देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो।